गर्मी की एक दोपहर थी। सब जानवर पेड़ों की छांव में सुस्ता रहे थे। बूढ़ी गाय गौरी एक पुराने आम के पेड़ के नीचे बैठी थी। तभी चुन्नी बिल्ली आई, भूखी और परेशान। बिल्ली रोते हुई बोली, गौरी दीदी, मुझे बहुत जोरों की भूख लगी है, कल से कुछ नहीं खाया। गौरी बोली, अरे बच्ची, यहाँ बैठो, ये घास तो तुम्हारे काम की नहीं, लेकिन मैं गांव वालों से कहती हूँ, कुछ दूध दिला देंगे। बिल्ली मुस्कुराई, लेकिन मन में कुछ और ही चल रहा था। बिल्ली ने सोचा, अगर मैं गौरी को गांव से हटवा दूं तो ये जगह मेरी हो जाएगी। ठंडी छांव और लोगों का भरोसा, सब मेरा। अगली सुबह बिल्ली गांव वालों के पास पहुंची। गौरी दीदी अब बूढ़ी हो गई हैं, दूध नहीं देती, बस जगह घेर के बैठी रहती हैं। मुझे रख लो, मैं चूहों को भी खा जाऊंगी, दूध भी ला दूंगी। गांव वाले सोच में पड़ गए। गांव की नन्ही बच्ची राधा ने सब सुना। वो गौरी की सबसे प्यारी दोस्त थी। वो दौड़ी दौड़ी गांव वालों के पास गई। गौरी दीदी ने हमें बचपन से दूध पिलाया है। जब पापा बीमार थे, उन्होंने रोज दरवाजे पर आकर खड़े होकर घंटी बजा रही थी। क्या हम उन्हें ऐसे निकाल देंगे? सबकी आंखें खुल गईं। गांव वालों ने बिल्ली की चाल पकड़ ली। बिल्ली को डांटकर जंगल की ओर भगा दिया गया। गौरी दीदी को सम्मानित किया गया। उनकी देखभाल के लिए एक अलग छायादार कोना बनाया गया। गांव में सबने मिलकर ये तय किया, जो हमें जीवन भर कुछ देता है, उसे बुढ़ापे में अकेला नहीं छोड़ा जाता।